Redmi A2 इस फ़ोन पर अगर आपको फिंगरप्रिंट लॉक सेट करना है तो कैसे करना होगा। इस फ़ोन पर फिंगरप्रिंट लॉक सेट करने के लिए ओपन करना होगा सेटिंग्स। तो सेटिंग्स पर मिलेगा आपको सिक्योरिटी ऑप्शंस पर मिलेगा आपको फिंगरप्रिंट ऑप्शन पर प्रेस करना होगा। कोई भी एक लॉक सेट करना होगा, पैटर्न लॉक, पिन लॉक, पासवर्ड लॉक। मनपसंद लॉक को सिलेक्ट कीजिए, लॉक दीजिए, नेक्स्ट कीजिए, फिर से लॉक दीजिए, कॉन्फर्म कीजिए। तो डन करना होगा, मोर करना होगा, आई एग्री करना होगा। तो Redmi A2 सेट पर पीछे मिलेगा आपको फिंगरप्रिंट। तो इस प्रकार फिंगरप्रिंट को आपको ऐड करना होगा। अगर ये वीडियो आपका हेल्प हुआ है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फिंगरप्रिंट लॉक सेट हो चुका है। तो सेट होने के बाद पीछे आपको इस प्रकार शिफ्ट टच करना होगा, उस उंगली से अनलॉक हो जाएगा। थैंक यू। सेटिंग्स पर मिलेगा आपको पासवर्ड एंड अकाउंट। तो सेटिंग्स पर आपको मिलेगा